अटैक करिए। Which one should I have first? पहले ये वाला खाइए, ये वाला। हाँ, ये जल भरा है, आप खाइए फिर बताऊंगा क्या होगा। Yeah? Felt the liquid in your mouth? Suddenly आप खा रहे हैं, there is creaminess of संदेश and then suddenly there is this explosion of liquid. मोनोहरा जो है, जब ठंड होती है तो ये गुड़ से कवर्ड होता है, अभी गर्मियां हैं तो ये मैंगो से कवर्ड है। It's like crispy mango sugar on top and संदेश inside. It's like butterflies on your tongue, right? अभी आपको एक नया आइटम खिलाऊंगा जो फिलहाल तो काउंटर में नहीं मिलेगा, लेकिन वो एक्सपेरिमेंट में है, तो वो आपको थोड़ा ट्राई करना है। बिल्कुल दादा, एनी टाइम, ऑल फूड एक्सपेरिमेंट्स आर वेलकम। ये रहा एक्सपेरिमेंट संदेश। दादा मेरी एक फिलॉसफी है कि जब तक खाने में क्रंच ना हो तो कुछ मजा नहीं है, और ये जो है फ्राइड संदेश विद अ क्रंच है, इसको तो फटाक से ट्राई करना बनता है।